ਚਾਹਤ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਹਾਸਲ ਹੋ ਜਾਵੇ
ਚਿੰਤਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਇਹ ਚਾਹਤ ਪੂਰੀ ਵੀ ਹੋਵੇਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ, ਚਿੰਤਾ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਚਿੰਤਾ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਚਾਹਤ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਚਿੰਤਾ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਚੇਤਨਾ ਵਿਕਸਿਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਚਿੰਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਸ਼ੂ ਜਗਤ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਅਰਜ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਚੇਤਨਾ ਹੈ ਉਹ ਚੇਤਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚਿੰਤਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਚਾਹਤ ਕਰਕੇ, ਇੱਕ ਮੰਗ ਕਰਕੇ। ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਮੈਂ ਅਰਜ ਕਰਾਂ, ਇੱਕ ਗਾਥਾ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ। ਕੋਈ ਦਰਵੇਸ਼ ਫਕੀਰ ਨਦੀ ਦੇ ਕੰਢੇ ਤੇ ਖੜਾ ਹੈ, ਕੁਝ ਲੋਕ ਵੀ ਉੱਥੇ ਖੜੇ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਨਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਛਲੀਆਂ ਪਕੜਨੀਆਂ ਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਵੇਚ ਦੇਣ, ਨਿੱਤ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਜਾਲ ਪਾਉਣੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਮੱਛੀਆਂ ਫਸਾਣੀਆਂ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਣ। ਤੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਫਕੀਰ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਫਕੀਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੱਛੀਆਂ ਪਕੜਨੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਨਾ ਜੋ ਸਾਰੇ ਜਗਤ ਨੂੰ ਫੜਦਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਜਗਤ ਨੂੰ। ਮਛੁਆਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਫਕੀਰ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਮਛੁਆਰੇ ਹੱਸ ਪਏ ਔਰ ਹੱਸਦੇ ਹੋਏ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਿੱਥੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਕਿਹੜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ? ਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਧਾਰਨਾ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ, ਇਹ ਸੁਣੀ ਸੁਣਾਈ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਪਰ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਫਕੀਰ ਹੱਸ ਪਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਦੌਲਤ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੋ। ਉਹ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਰੱਬ ਕਿੱਥੇ? ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਮੱਛਲੀ ਜਿਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਮੱਛਲੀ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਦਰਿਆ ਕਿੱਥੇ, ਸਾਗਰ ਕਿੱਥੇ? ਮੱਛਲੀ ਦਾ ਜੀਵਿਤ ਰਹਿਣਾ ਸਾਗਰ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਜੀਵਿਤ ਰਹਿਣਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੈ, ਉਹ ਹੈ ਤੂੰ ਜੀ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਹੈ ਸੂਰਜ ਚੜਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਹੈ ਰਿਤੂ ਬਦਲਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਹੈ ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਮਨੁੱਖ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਵਾਨੀ ਤੋਂ ਬੁਢੇਪਾ ਆ ਗਿਆ। ਇਤਨੀ ਵੱਡੀ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਘਟਿਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਹਰ ਰੋਜ਼, ਫਿਰ ਵੀ ਮਨੁੱਖ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਰੱਬ ਕਿੱਥੇ? ਜੇ ਕਿਧਰੇ ਹਲਚਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਦਾਹਰਨ ਦੇਵਾਂ, ਜੇ ਲਾਈਟ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਪੱਖਾ ਵੈਸਾ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ, ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਚੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਚੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਲਾਈਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪੱਖਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲੇਗਾ? ਔਰ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਪੱਖਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਲਾਈਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਪ ਜੀ ਕਹੋਗੇ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਔਰ ਜੇ ਕਿਧਰੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਲਵਾਂ ਲਾਈਟ ਹੈ, ਇਸ ਦਾ ਸਬੂਤ ਕੀ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਈਟ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਲਾਈਟ ਦਾ ਸਬੂਤ ਕੀ ਹੈ? ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਪੱਖਾ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਲਾਈਟ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੈ। ਬੱਤੀ ਜਗ ਰਹੀ ਹੈ,
ਇਹ ਲਾਈਟ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੈ। ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਿਸਮ ਦੇ ਯੰਤਰ, ਕੋਈ ਗਰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਠੰਡਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਬੂਤ ਹੈ ਲਾਈਟ ਦਾ। ਤੇ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨੁੱਖ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮਨੁੱਖ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮਨੁੱਖ ਤੁਰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੈ, ਮਨੁੱਖ ਭੋਜਨ ਛਕਦਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਫਿਰ ਖੂਨ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਖੂਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮਾਸ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਮਿੱਝ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਰੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮਾਸ ਤੇ ਉਹ ਖੂਨ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ, ਸਬੂਤ ਹੈ ਰੱਬ ਦਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਬੂਤ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਓਗੇ, ਕਿੱਥੋਂ? ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇਤਨੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਹੀ ਉਸ ਫਕੀਰ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਜੇ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਦਿਸਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਆ ਉਹ ਹੈ, ਦਿਸਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਫਕੀਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਹੈ ਪਰ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ, ਨਾ ਦਿਸਣ ਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ। ਇਹ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸਵਾਲ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਾਲ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਲ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀ। ਫਕੀਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਹੁਣ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਸ ਨਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਗਹਿਰਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਛ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਰਾਤ ਦਾ ਸਮਾਂ ਸੀ, ਚਾਂਦਨੀ ਰਾਤ ਸੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ ਪਿਆ, ਪਰ ਚੰਦਰਮਾ ਦਾ ਅਕਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਸ ਰਿਹਾ ਅੰਦਰ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ, ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਫਕੀਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਥਰ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਪਾ ਦਿਓ ਨਦੀ ਵਿੱਚ, ਨਦੀ ਵਿੱਚ। ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਪੱਥਰ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਪਾਇਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਹਿਰ ਉਤਪੰਨ ਹੋਈ। ਲਹਿਰ ਉਤਪੰਨ ਹੋਈ ਤੇ ਚੰਦਰਮਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਕਸ਼ ਸੀ ਉਹ ਮਿਟ ਗਿਆ, ਖੋ ਗਿਆ। ਅਕਸਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਲਹਿਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੋਈ ਵਸਤੂ ਦਿਸਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਹਿਰ ਆ ਗਈ। ਫਕੀਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਚੰਦਰਮਾ ਦਾ ਅਕਸ਼ ਮੌਜੂਦ ਸੀ ਪਰ ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਅਲੋਪ ਹੋ ਗਿਆ? ਕੰਡ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਹੈ ਇੱਥੇ ਹੀ, ਪਰ ਲਹਿਰ ਕਰਕੇ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ। ਜਦੋਂ ਲਹਿਰ ਸ਼ਾਂਤ ਹੋਵੇਗੀ ਤੇ ਚੰਦਰਮਾ ਦਾ ਅਕਸ਼ ਫਿਰ ਦਿਸੇਗਾ, ਫਿਰ ਦਿਸੇਗਾ। ਫਕੀਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਬਸ ਇਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਹਰ ਇੱਕ ਘੱਟ ਵਿੱਚ ਰਾਮ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਦਿਸਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਿਸਮ ਦੀ ਮੰਗ ਰੂਪੀ ਪੱਥਰ ਸੀ ਪਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਵਿਚਾਰ ਰੂਪੀ ਲਹਿਰ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਲਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਅਸੀਂ ਖੋ ਗਏ ਹਾਂ, ਤੇ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਅਕਸ਼ ਕਿੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ? ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਦੁਨਿਆਵੀ ਤੌਰ ਤੇ ਪਦਾਰਥ ਤਾਂ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਮੰਗ ਤਾਂ ਰੱਖਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਹਾਂ ਤੂੰ ਮੰਗ ਰੱਖ, ਪਰ ਮੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕੰਮ ਹੋਰ ਵੀ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਜੋ ਅਕਸਰ ਬਸਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਇੱਕ ਸਾਧਵੀ, ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਬਸਰੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਰਾਬਿਆ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਐਸੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਮੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਬਹੁਤ ਗਰੀਬੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਗਰੀਬੀ। ਘਰ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਦੂਜੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਤੀਜੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਹੁਣ ਘਰ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਗਰੀਬੀ ਹੋਵੇ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਬੇਟੀ ਦਾ ਜਨਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਵਿਸ਼ ਕਰੀਏ? ਰਾਬੀਆ ਦੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਬਸ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ, ਨਾਮ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਰਾਬੀਆ, ਅਰਬੀ ਅਲਫਾਜ, ਬਸ ਬਹੁਤ ਰਾਬੀਆ। ਪਰ ਇਤਨੀ ਸਾਧਨਾ ਕੀਤੀ ਉਸਨੇ, ਇਤਨੀ ਸਾਧਨਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਫਕੀਰ ਸੀ ਇਸਲਾਮਿਕ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਬਰਾਹਿਮ ਮੰਨਿਆ ਪਰਮੰਨਿਆ ਫਕੀਰ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਆ ਕੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ ਸੀ, ਸਜਦਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਧਨਾ ਕਰਦਾ ਪਰ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਗੇ।
कि जदों तू साधना कर दी है जंगली जानवर हिंसक जानवर जेडे के मनुख नू तबाह कर देंदे ने मिटा देंदे ने वह तेरे को लाके बैठ जाते हैं। हुण जे मैं इस तरह अर्ज करा एक शेर का बैठना चीते का बैठना हाथी का बैठना जेडे कि बहुत हिंसक ने पर राबिया दे कोल बैठे रहना बैठे रहना। अक्सर वह की करती सी जदों प्रभु तो कुछ मंगती सी मंगण तो बाद एक परची कुरान मजीद दे कोल रख देती सी एक परची मंगना उसने हे प्रभु मैनू ये भी चाहिए है मैनू ये भी चाहिए है मैनू ये भी चाहिए है उस तो बाद एक छोटी जी परची कुरान मजीद दे कोल रख देना। इब्राहिम ने एक दिन वह देख लिया इस परची विच की है जर मैं देखा उस परची विच की लिखिया सी राबिया ने हे खुदा मंगिया है मैं अपनी बुद्धि दे मुताबिक जो मेरी तुच्छ बुद्धि है देना तू अपनी मर्जी दे नाल अपनी बुद्धि दे मुताबिक देना तुसी अपनी बुद्धि दे मुताबिक मैं तो मंगती रहती काश जे किधरे इस तरह का जीवन हो जाए कि मंग भावें तुसी रख दवो गुरु दे कोल पर नाल ये भी कह देना हे प्रभु जे मंग चंगी लगे तो दे देना ना तो ना सही चिंता मिट गई। इसनों कबीर साहब ने इस तरह किया चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह जिसको किछ ना चाहिए सोई शहनशाह कुछ नहीं चाहिए। तो मैं अर्ज कर रहा सी गुरु अमरदास सतगुरु दे बोल कि जे हुक्म नू नहीं सुनिया हुक्म नहीं बुझिया तो फिर दुख ही दुख ने दुख ही दुख। हाँ जे किधरे ये जीव स्त्री हुक्म मन लवे जे धन खस मैं चले रजाई धन स्त्री जे जीव स्त्री अपने पति दे हुक्म विच चलदी है कि हाँ प्रभु जो तेरी मर्जी ओही मेरी मर्जी हाँ कहोगे जो तुम कहेंगे हम भी वही बस यूं ही सही बस यूं ही सही हे प्रभु अज तो बाद जो कुछ तू कहेगा बस ओही कहना है उस तो सिवा कुछ भी नहीं कहना है कुछ भी। आप जी ने कहा रात है हाँ रात ही है आप जी ने कहना दिन है हाँ महाराज दिन ही है कहते ने फिर पाल लवोगे उसकी रहमत। जे धन खस मैं चले रजाई दरघर शोभा महल बुलाई प्रभु ने अपने दर ते भी बुला लेना ते उसने फिर शोभा भी देनी शोभा पर इतनी वड्डी सौगात किस तरह प्राप्त होवेगी। साहिब कहंदे ने नानक करमी एह मत पाई करम तो मुराद नदर ऐसी रहमत ऐसी सौगात तेरी झोली विच पैगी जदों उसकी नदर होवेगी और उसकी नदर दा पात्र तो बन गया नान गुर परसादी सच समाई तो सच विच समा जाएगा तो सच दा ही रूप हो जाएगा। रात दे दीवान विच मैं अर्ज कर रहा सी कि जो मनुखी जीवन है ये मंजिल नहीं है ये अवसर है मौका है कि ते ए ना समझ लेना कि बस मनुखी जीवन प्राप्त होया हुण खाना पीना हंसना सोना इसे दे विच समा बतीत कर देना नहीं एक मौका है। किसका मौका है कहिंदे ने पशु दा पशु होना हो गया पंछी दा पंछी होना हो गया क्योंकि पंछी नू उस तो अगां की बना सकदे कुछ भी नहीं पशु नू पशु तो अगे की बना सकदे हो कुछ भी नहीं वध तो वध एक दो गल्लां सिखा सकदे हैं
लेकिन जेकर असी कह दईए कि पशु नू मनुख बना दईए, नहीं बना सकते। सप नू की बना सकते हो, बन गया। सप ने जो बनना सी बन गया, पशु ने जो बनना सी बन गया, पर हां मनुख ने जो कुछ बनना है वो संभावना मौजूद है। जेकर कोई ये कह दवे कि मनुख तो अगा होर इसनों की बनाना है, बन सकता है, बन सकता है। मनुख जेकर साधना करे, इतनी वड्डी संभावना है, इतनी वड्डी संभावना कि जितनी वड्डी संभावना एक बीज विच है कि इसने दरखत बनना ही बनना है, जे इसनों ठीक हवा पानी मिलती रहे। उस तरह का वायुमंडल मिलता रहे, इस बीज ने दरखत बनना है। जदों बीज विच इतनी वड्डी संभावना है कि उसने दरखत बनना है, तो आत्मा दे विच भी बहुत वड्डी संभावना है इसने परमात्मा बनना है। जे बीज किते दरखत ना बने, उसनों बीज कहना ही नहीं चाहिए। जे आत्मा परमात्मा ना बने, वह आत्मा ही नहीं है। क्योंकि बीज किसनों कहते हैं, जिस दे विच संभावना है, कुछ उग सकता है, कुछ बन सकता है, उसनों कहते हैं बीज। पर मनुख दे जीवन की जिहड़ी बहुत वड्डी संभावना है, बहुत वड्डी संभावना, बहुत वड्डा अवसर वो चूक गया। गुस्ताखी माफ, करीब करीब चुकदा ही जा रहा है, चुकदा ही जा रहा है, हथ चो निकलता ही जा रहा है, समा निकलता ही जा रहा है। और आखिर विच जदों संपूर्ण समा खत्म हो जाएगा, फिर मनुख ने करना है चलाना पर गए, यही करना है। कद कह लगे अज ही चलाना कर गए। अक्सर कहते हैं अज ही, दो घंटा पहला, तीन घंटा पहला। लेकिन एक गल असी भूल गए हैं। केड़ी गल? कि घटना तो उदों ही शुरू होया सी जब मात गर्भ विच सी असी। घटना उदों ही शुरू हो गया सी, क्योंकि दृष्टि दो किस्म की है देखण की। एक कहता है फुल कितना सोहना है, एक कहता है वो तो है पर नाल कंडे भी तो ने। अपनी अपनी दृष्टि है देखण की, अपनी अपनी दृष्टि है। ब्रह्मा की दृष्टि वक्री सी, विष्णु जी की दृष्टि वक्री है, तो शिवजी महाराज की दृष्टि वक्री है। जिहड़ी दृष्टि विष्णु जी दे कोल सन, ब्रह्मा ने नहीं कबूली, कहण लगे नहीं मेरी दृष्टि वक्री है। और जिहड़ी दृष्टि ब्रह्मा ने जगत नूं दित्ती, वह शिव जी ने नहीं कबूली, कहण लगे नहीं मेरी दृष्टि होर है। कहण लगे किस तरह? मैं थोड़ा जिहा समझा दूंगा। विष्णु जी की यह दृष्टि सी कि उस प्रभु ने कितनी सुंदर कुदरत बनाई है, पर्वत बनाए ने, धरती बनाई है, पानी बनाया, बनस्पति बनाई, वक् वक् किस्म के जीव बनाए ने उस प्रभु ने, कितनी वड्डी सौगात है, ये विष्णु जी की दृष्टि। ब्रह्मा जी कहते हैं नहीं मेरी दृष्टि होर है, मैं इत्थे तक राजी नहीं हाँ, मैं होर अगे जाना चाहना। कि कहते ने ये जो दरखत है ये की है, ये जो जीव है ये की है, ये जो बनस्पति है ये की है, ये जो तारे नक्षत्र ग्रह ने ये की है, बहुत गहरी चात मारी। कहते ने उत्थे फिर जन्म होया मनोविज्ञान का, ज्योतिषी शास्त्र का, आयुर्वेद का जन्म होया। ते इस दृष्टि नू फिर महादेव ने नहीं कबूलिया, कहन लगे नहीं मेरी दृष्टि कुछ होर है। कि कहन लगे इस कुदरत दे विच मौतां बहुत आउंदियां ने, हर एक जगत विच, पशु जगत है, मनुख जगत है, पंछी जगत है, इहदे विच तां मौतां ही मौतां हो रहीआं ने, मौतां ही मौतां हो रहीआं ने। इस करके शिव जी ने किसी ऐसी थां की तलाश की कि जिथे उसनों उत्थे ही रहना पवे, जिथे हर वेले मौत ही मौत दिसती रवे ते रब चेते रवे, ओ शमशान घाट। शिव जी की मूर्ति थां थां ते शमशान घाट लगी। जैसी दृष्टि वैसी
सृष्टि। तो वख वख किस्म की दृष्टि है मनुख की। तो मैं अर्ज कर रहा सी कि एक मनुख कहता है बच्चे का जन्म होया, जी मैं अर्ज कर रहा सी कि मात गर्भ तो ही उम्र घटती जा रही है। एक मनुख कहता है बच्चे का जन्म होया है और साधक की कहता है कि बच्चे का जन्म तो होया है, एक गल तो मननी पैगी, पर बच्चा 9 महीने मर गया है। और इस गल नूं थोड़ा जिहा गहरे तल ते समझना, बरीक बुद्धि दे नाल समझना, बच्चा तो होया है 9 महीने मर गया, ये बच्चा 20 साल का है, हां 20 साल का तो है, लेकिन अंदर कुछ ऐसे तंतु ने जेडे 20 साल तो मरदे आ रहे हैं, मरदे आ रहे हैं। ये मनुख 80 साल का है, हां 80 साल का तो है, लेकिन मौत 80 साल करीब आ गई है, करीब आ गई। 80 साल का पेंडा एक पासे रह गया, मौत 80 साल करीब आ गई है, नेड़े आ गई है। इसनों कबीर साहब इस तरह भी कह रहे ने, जननी जानत सुत बड़ो होत है। मां कहती है बच्चा वड्डा हो रहा है, स्याणा हो रहा है, पर इतना को ना जानत दिन दिन औध घटत है, उम्र घटती जा रही है, घटती जा। तो मैं अर्ज कर रहा सी हथां चो अवसर निकलता जा रहा है, निकलता जा रहा है। मनमुख नाम विहोणिया, जेड़ा मनमुख है नाम तो हीणा है, बस ये दो ही वर्ग हैं, एक वर्ग है गुरमुख का, एक वर्ग है मनमुख का, विचकार का कोई वर्ग नहीं है। तो इस तरह भी नहीं कह सकते कि ये मनुख अद्धा गुरमुख है तो अद्धा मनमुख है, यह भी नहीं कह सकते। हां गुरमुख है तो फिर पूर्ण तौर पर ही है, जे नहीं तो फिर नहीं है। तो गुरमुख ते मनमुख विचार करके, रावण विचार करके ही दैंत है, विभीषण विचार करके ही देवता है, बस इस तो आगे कुछ भी नहीं है। सारी दुनिया विचार ते खड़ी हुई है, विचार ते विचार ही बदलने ने गुरु संगत विच बैठ के। और जे विचार बदल गए मनुख दे, एक एक मनुख भी जे परिवार विच बैठा होवे जेड़ा गुरमुख होवे, कहिंदे ने एक दा होना परिवार नू बहुत वड्डी खुशी देनी। और जे कितरे ऐसा गुरमुख हर घर विच बैठा होवे, कहिंदे ने किसे होर बैकुंठ दी तलाश मत करना, यही बैकुंठ है। जे हर घर विच कोई गुरमुख बैठा होवे, ये धरती ही बैकुंठ है, इस तो वड्डा कोई होर स्वर्ग नहीं, जन्नत नहीं, बैकुंठ नहीं। पर हां मनमुख नाम विहोणिया रंग कुसुम्बा, देख देख के तू ना भूल। गुरु साहब जी सानू सेध दे रहे ने, हे पुरखा तू कुसुम्ब दा रंग देख के तू रब नू ना भूल। हुण कुसुम्ब दा रंग की है, ये दो रंग ने, मजीठ दा रंग ते कुसुम्ब दा रंग। जेड़ा मजीठ का रंग है वह गहरी जड़ नूं पुट के उहदे विचों कढ़िया जांदा है, मजीठ का रंग बहुत पक्का होंदा है, बहुत पक्का। ते कसम का रंग फिका, देखण विच तां बहुत प्यारा लगता है, बहुत सोहना लगता है, बहुत सोहना। अक्सर आप जी ने देखिया होगा, और एक दफा जो मेरा अनुभव है कि एक मनुख बाजारां विच कपड़े वेचदा पिया सी, ते मैं उसने पूछ लिया कि इस कपड़े का रंग इतना गहरा, इतना गहरा और इतना खूबसूरत है, लोग खिचदे आ रहे ने आप जी दे वल, पर हाँ इस रंग की गारंटी कितनी है? कहन लगे गारंटी एक तोप की भी नहीं है। जदों एक धोप की भी गारंटी नहीं है तो फिर इतनी चमक दमक, कहन लगे लोगों नूं आकर्षण करन वास्ते, आकर्षित करन वास्ते, अपने वल खिंचन वास्ते।
इसने उतर जाना है। दुनिया के तमाम रंग जितने भी रंग हैं वह सारे दे सारे रंग एक दिन उतर जाते हैं। जे मैं इस तरह अर्ज करा जवानी का भी एक रंग है, एक रंग है, बचपना भी एक रंग है, फिर बुजुर्गी की भी अपनी मौज है, यह भी एक रंग है, रुतबा भी एक रंग है। दुनिया के तमाम रंग ने जड़े ने वख वख किस्म के कहते ने सारे फिके ने, क्यों? क्योंकि एक दिन यह रंग उतर जाता है, पानी धोते थिर ना रही। कित्थे जवानी का रंग? जेडे बुजुर्ग बैठे ने गुस्ताखी माफ, मैं बुजुर्गों नूं जे अर्ज करा कित्थे जवानी का रंग? खत्म हो गया। जेडे जवान बैठे ने उन्हां नूं पुछ लईए कित्थे बचपने का रंग, बचपना कित्थे गया? रंग सी उतर गया, उतर गया। पर अक्सर मनुख की करता है, इसे रंग दे विच खचत रहिंदा है, इसे रंग दे विच मस्त रहिंदा है, ते रब नूं भुल जाता है। इसका रंग दिन थोड़िया छोछा इसका मुल, यह रंग थोड़े दिन का है तो इसका मुल भी जीरो है, जीरो। पर मनुख अक्सर ये खचत हो जाता है, खचत हो जाता है। दूजे लगे पचमुए मूरख अंध गवार, हे मूरख तो इतनी बेसमझी दे विच बैठा हुआ है कि इस रंग दे नाल प्रीत जोड़ के बैठा है, असली रंग तो तू भूल गया। जेड़ा रंग कदे भी नहीं उतरेगा तो उस रंग दे नाल प्रीत जोड़, बाकी रंग उतर जाएंगे। अमीर नूं गरीब होंदे देखिया, गरीब नूं अमीर होंदे देखिया, रोगी नूं तंदुरुस्त होंदे देखिया, तंदुरुस्त नूं रोगी होंदे देखिया, विद्वान नूं ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਤੇ ਬੁੱਧੀ ਦਾ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਦੇਖਿਆ, ਦੇਖਿਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਦਰਤ ਹੈ ਹੀ ਪਰਿਵਰਤਨਸ਼ੀਲ, ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਰਤਨ ਹੈ, ਪਰਿਵਰਤਨ ਹੈ। ਇਹ ਖੇਡ ਹੈ ਉਸਦੀ, ਦਿਨ ਕਦੇ ਵੀ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਰਾਤ ਵੀ ਤਬਦੀਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਰਾਤ ਕਦੇ ਵੀ ਸਦੀਵੀ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ, ਤਬਦੀਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਬਦੀਲ ਹੁੰਦੀ। पर जेड़ा मनुख उसनों चेते रखता है प्रभु नो कि हाँ ये जो रंग है ये तो होर ही किस्म का है। एक छोटा जिहा उदाहरण, नौजवान बच्चा जिन्हां दे चेहरे ते इलाही नूर है बंदगी दा, बंदगी दा, और मैं अर्ज करा जिवें जिवें मनुख बंदगी करता है उहदा चेहरा दसदा है कि इस मनुख दे कोल बंदगी है, चेहरा दसदा है। हजारां दी गिणती विच बैठा होवे ते उहदे चेहरे नूं देख के अनुभव हो सकदा है कि हाँ इहदे कोल इतनी बंदगी, बोलण दी लोड़ ही नहीं है। शेख शादी साहब जी कहिंदे ने कि मैं इतना कर सकदा, तू बोल मैं दस सकदा तू किन्हां दी संगत विच बैठदा है, शेख शादी साहब कहिंदे ने। पर धार्मिक दुनिया दे बंदे कहिंदे ने कि तैनूं बोलण दी भी लोड़ नहीं, मैं तेरा चेहरा देख के तेनों दस देंगा कि तेरी लाइफ किस तरह की है, किस तरह की। क्यों? क्योंकि ठीक अर्थां दे विच ए चेहरा इंडेक्स है लाइफ का। तू कितना क्रोधी है तेरा चेहरा दस रहा है, तू कितना लोभी है चेहरा दस रहा है, और तू कितना नामी है चेहरा दस रहा है, कितना हंकारी है चेहरा दस रहा है, दूर तो दिसता है, दूर। कहने लगे ज्ञानी जी ये किस तरह की खेड है कि चेहरा देखते सार ही दिस पैंदा है। मैं उसनों अर्ज की कि एक साधारण कीमत की मशीन है, कीमत का मैं अंदाजा तो है नहीं, पर आप जी मैं अर्ज कर रहा हूं एक एक्सरे की मशीन है कि जो मनुख की गहराई तक चली जाती है वह दस देती है कि ये शरीर के कितने कितने नुकसान होया है, ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਫ੍ਰੈਕਚਰ ਹੈ, ਉਹ ਮਸ਼ੀਨ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਲਾਹੀ ਜੋਤ ਬੈਠੀ ਹੋਵੇ ਕਿ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦਾ ਅੰਦਰ ਕਿ ਅੰਦਰ ਕੀ ਹੈ।
मैं उस गलते बाद में आवांगा, मैं एक छोटी जी अर्ज कर रहा, और इस गल यकीनन समझ लेना जी मैं अर्ज कर रहा, और इस होर पासे भी ना ले जाना, मैं खिमा भी मंगदा। एक परिवार बहुत ही धनवान ते नामी पुरुष ने, ते घर विच तीन पोतरियां, कहने लगे ज्ञानी जी बेटे की दात चाहिए है, तलब है। उसने बहुत प्यार भी करना गुरु साहब के नाल, प्रभु ने खैर पाई, दात प्राप्त हुई। ते जदों थोड़ा ही समा होया, इतना समा कि जिसनों असी कहने कि इको ही महीना, उसने कह दिता ज्ञानी जी प्रभु ने रहमत कीती है बहुत सालां बाद और झोली विच खैर पाई है। तो मैं उसनों अर्ज कीती कि जिस तरह की थोड़ी साधना भी है, भगती भी है, तो मैं आप जी नूं अर्ज कर रहा यह 100% बेटा है, तो तुसी चैक बिल्कुल ना करन, 100% है। कहणगे कितना यकीन है, कितना यकीन, आप जी यकीन करके कह रहे हो कितना यकीन है। मैं उसनों कह दिता मेरे को दौलत तो है नहीं कि मैं वो रख देव, पर हाँ मैं अपने गुरु ते यकीन है, प्रभु ते यकीन है, जे किधरे बेटा ना होवे तुसी जड़ी मर्जी सजा दे देना मैं, पर तुसी टेस्ट ना करना जी मेरी गलते यकीन है ता, क्योंकि मैं गुरु दे भरोसे कह रहा अरदास करके कह रहा। बहुत वड्डी रहमत हुई, प्रभु ने ऐसी खेड खेडी के पूरे 9 महीने बाद बेटे का जन्म होया। बेटे का कहन लगे ज्ञानी जी इसनों गुड़ती भी तुसी देनी है। तो मैं उसनों पूछ लिया भाई वो क्यों, कहन लगे चाहत है कि ये भी तेरे वर्गा ही बन जाए। तो मैं उसनों मखौल विच कह दिता मैं बहुत शरारती सी जदों छोटा जिहा सी, ते कहते ऐसा ना हो फिर बाद विच तुसी पछतांदे रहो, ये तो बाद विच इस लाइन दे विच आया। ते ओ हंस पए, खैर मैं अर्ज कर रहा सी ओ नौजवान पुरुष बहुत बंदगी करता है, चेहरे ते इलाही नूर है, जा रहा है अपनी धुन विच जा रहा है। ओ की देखता है, जिस शहर दे विच ओ लंघदा है उस शहर दे विच एक विशवा है जिसकी खूबसूरती की तारीफ थां थां ते आती है, थां थां इतनी खूबसूरत है, इलाही चेहरे ते एक प्रकाश है जिस तरह, इतनी खूबसूरती इतनी सुंदरता, पर उस दे द्वार ते कोई साधारण मनुख नहीं जा सकता, राजे ते महाराजे। कहिंदे ने वह राजे महाराजे भी इजाजत लेंदे सी, उस वेशवा ने इजाजत देनी है तो उन्हां दे द्वार ते जाना। ये जो मैं अर्ज करन वास्ते जा रहा यह देखना, यह सब कच्चा रंग है। एक दिन जदों इस वेशवा ने इस नौजवान बच्चे नूं देखिया ते कहिंदी है कि सुंदरता तो मैं देखी है राजे महाराजे, पर इसकी सुंदरता कुछ होर ही जगत की नजर आती है, होर जगत क्यों ना मैं इसनों अपने द्वार ते बुलावां, इसकी सुंदरता बहुत कमाल दी है, और राजे महाराजे भी ये सामने फिक्के पै जाते हैं। वो उसनों कह देंदी है कि अज तू मेरे द्वार ते आना है। वो नौजवान बच्चा हंसता है और हंसते हुए कहता है कि देख मैनू आमंत्रित किया तू अपनी मर्जी दे नाल, मैं आवांगा जरूर पर अपनी मर्जी दे नाल, क्योंकि एक तरफ तेरी मर्जी है एक तरफ मेरी मर्जी है, तू बुलाया अपनी मर्जी दे नाल मैं नहीं आया, पर हां तू जेकर मैनू बुलाया मैं आवांगा अपनी मर्जी नाल।
ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਲੋਂ ਸਾਲ ਬੀਤ ਗਏ, ਵੇਸ਼ਵਾ ਤਾਂ ਭੁੱਲ ਹੀ ਗਈ ਉਸਨੂੰ, ਭੁੱਲ ਹੀ ਗਈ। ਔਰ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਦਿਨ ਆਇਆ ਕਿ ਉਸ ਵੇਸ਼ਵਾ ਨੂੰ ਸਰੀਰਕ ਰੋਗ ਨੇ ਤਬਾਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਦੌਲਤ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਸ ਨੂੰ ਸ਼ਹਿਰ ਚੋਂ ਕੱਢੋਗੇ ਨਹੀਂ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ, ਅਮਨ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਕੱਢੀਏ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੰਗਲਾਤ ਵਿੱਚ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਜਾਓ। ਸਰੀਰ ਰੋਗੀ ਹੈ, ਬੇਬਸ ਹੈ, ਉਸਨੂੰ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੰਧੇਰੀ ਰਾਤ, ਗਰਮੀ ਦਾ ਸਮਾਂ, ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤੜਫ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਉਸਦੀ ਅਖੀਰਲੀ ਰਾਤ ਹੈ, ਅਖੀਰਲੀ ਰਾਤ ਹੈ। ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਕਦੇ ਉਹਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਰਾਜੇ ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਹ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਤੜਫ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ ਕੇ ਮਹਿਲੋਂ ਮੇਂ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਕਿਸਮ ਕੇ ਫਾਨੂਸ ਥੇ, ਝਾੜ ਉਨਕੀ ਕਬਰ ਪਰ ਹੈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਔਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਤੜਫ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੜਫ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਪਾਣੀ। ਅੰਧਕਾਰਮਈ ਰਾਤ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਜੰਗਲਾਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੌਣ, ਉਧਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹੀ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਸ ਨੂੰ 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ ਆਪਣੇ ਮਹਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹੀ ਨੌਜਵਾਨ। ਵੇਸ਼ਵਾ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਆਉਣ ਦੀ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਤਨ ਵੀ ਰੋਗੀ ਹੈ ਔਰ ਸਭ ਕੁਝ ਛੱਡ ਕੇ ਵੀ ਚਲੇ ਗਏ ਚਲੇ ਗਏ। ਤੇ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਾਂ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ, ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਤਨ ਦੇ ਸਾਥੀ ਸੀ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਆਤਮਾ ਦਾ ਸਾਥੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਆਤਮਾ ਦਾ ਸਾਥੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਮੈਂ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਆਵਾਂਗਾ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਆ ਗਿਆ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤਨ ਦਾ ਸਾਥੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਆਤਮਾ ਦਾ ਸਾਥੀ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ ਆਤਮਾ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਸਿੱਖੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਇਹ ਤੂੰ ਪਿਆਲਾ ਪੀ। ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਉਹ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਪੀਂਦੀ ਹੈ ਉਸੇ ਰਾਤ ਹੀ ਉਹ ਬੈਕੁੰਠ ਸਿਧਾਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬੈਕੁੰਠ। ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤੇ ਔਰ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨਾਮੀ ਪੁਰਸ਼ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਉਸਕੇ ਸਗਲ ਆਫੂ ਤੇਰੇ ਜਨ ਦੇਖੇ ਦੀਦਾਸ। ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਸਮਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਰੰਗ ਫਿੱਕੇ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇੱਕ ਰੰਗ ਐਸਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਫਿੱਕਾ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਉਹ ਹੈ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸਿਮਰਨ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਬੰਦਗੀ, ਸਤ ਸੰਗਤ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਆਪ ਜੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸਤ ਦੀ ਸੰਗਤ, ਇਹ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਦੌਲਤ ਹੈ, ਰੋਜ਼ ਦੌਲਤ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਰੋਜ਼। ਜਦੋਂ ਇਸ ਰੂਹੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਰੁਖਸਤ ਕਰੋਗੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣ ਕੇ ਜਾਓਗੇ, ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਬਣ ਕੇ ਜਾਓਗੇ, ਕਿਤਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਵੇਗੀ ਉਦੋਂ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਿਸੇ ਫਕੀਰ ਦੀ ਇੱਕ ਗਾਥਾ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਮੈਨੂੰ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਕਸਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੌਤ ਕਰੀਬ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਚਿਹਰਾ ਫਿੱਕਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮਨੁੱਖ ਦਾ, ਚਿਹਰਾ ਮਾਯੂਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਜਿਸ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੋਵੇ ਉਸਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਚਿਹਰਾ ਮਾਯੂਸ, ਜਿਵੇਂ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਸੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਬਾਜੀ ਹੱਥ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਈ, ਪਛਤਾਵਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਮਾਂ ਆਵੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਤਨੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਇਤਨੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਣਾ
कि वह मौत भी एक दफा देख के कह दे कि मैं बहुत सारे इंसान देखे ने पर मैं तेरे वर्गा नहीं देखिया, तेरे वर्गा नहीं देखिया। इतनी तैयारी और चेहरे ते इतनी खुशी है, इतनी रौनक है। हां रौनक है, क्यों? क्योंकि एक मर्यादा है कि सबना शाहूरे वंजना। जदों एक बेटी वो दिन चेते रखती है कि मैं भी अपने शोहरे घर जाना है, मैं भी अपने पति दे घर जाना है, एक मर्यादा बनी हुई है। तो उसी तरह इस धरती ते भी मर्यादा बनी है अपने पति दे घर जाना है, तो उसकी तू तैयारी कर ले। जो आप जी संगत करते हो ये उसकी तैयारी है। तो मैं अर्ज कर रहा सी जे किधरे वो तैयारी नहीं हो पाई, बिष्टा अंदर कीट से पए पचे वारों वार। कहते ने बिष्टा का कीड़ा जिसका जन्म भी बिष्टा विच होया, जवान भी वह बिष्टा विच होया, खुराक भी ओदी बिष्टा है, फिर मौत भी ओदी बिष्टा विच ही। कहते ने गुरु तो विछुड़ जाना, और यह भी मैं अर्ज कर दवा, सब तो उत्तम किस्म का कीड़ा भी है रेशम का कीड़ा, जिहड़ा रेशम ही रेशम उगलता है वह भी कीड़ा है। और सब तो निमन स्तर का कीड़ा जिहड़ा बिष्टा विच ही जन्म लैंदा है, बिष्टा विच ही मर जाता है। सतगुरु जी कहते ने कीटा अंदर कीट कर दोषी दोष धारे, तो संगत नहीं की थी ये दोष तेरे सिर ते मढ़िया जाएगा। और फिर ये सजा कीटा अंदर कीट, कीड़िया की जोनी दे विच जिहड़ा सब तो निमन स्तर का कीड़ा है, कहते फिर तेन उत्थे जाना पेगा। नानक नाम रते से रंगुले गुर कै सहज सबाए, जिन्हां ने नाम नू गा लिया वह तो रंगले सजन बन गए, प्यारे सजन बन गए। और ऐसे पुरखों का रंग कदे नहीं उतरेगा, भगती रंग ना उतरे सहजे रहे समाए, वो दा जीवन सहज ताजा हो गया। हुण पौड़ी विच साहिब जी कह रहे ने कि हे प्रभु सारी सृष्टि बना के तू रिजक दे रही है, शिष्ट उपाई सब तुद आपे रिजक संभाया, संभाल संभाल के तू रिजक दे रही है सारिया नू संभाल संभाल के। लेकिन फिर भी की है कि जदों वो परिपूर्ण परमात्मा रिजक दे रहा है, संभाल संभाल के दे रहा है, सारिया नू दे रहा है, सारिया नू दे रहा है, कदे ये नहीं देखिया होगा कि किसी की बेटी व्याह तो बगैर इस करके रह गई कि उन्होंने घर में धन नहीं सी, व्याह नहीं होया, कदे नहीं सुनिया होगा। क्यों? क्योंकि प्रभु किसी न किसी तरीके दे नाल रहमत कर देता है, बख्शिश कर देता है, किसी न किसी रूप दे विच आके खेड खेड जाता है, रिजक दे रहा है। पर जदों वह रिजक दे रहा है एक वलछल करके खाम दे मुँह कूड़ कुसत निटाया, कहिंदे ने जदों वह राजक रही मैं ते फिर तू वलछल क्यों कर गए। और गुस्ताखी माफ तृष्णा मनुख तो वलछल करांदी है, करांदी। इत्थे छोटा जिहा मैं उदाहरण दवांगा, एक पुलिस ऑफिसर जिसने आके बच्चे दे पासपोर्ट दी इनक्वायरी करनी सी, वो आके बैठ गया ते वो वार वार मैनू देखदा है, ते घर विच लगी हुई एक तस्वीर उसनों भी देखदा है। कहना मैं आपसे एक बात पूछूं, तो मैं अर्ज की थी आप जी पूछ सकते। कहने लगे मेरा चेहरा देख के तुसी मेरे बारे कोई दस सकते हो? तो मैं उसनों कह दिता मैं दस सकदा। कहिंदे ने दसो, तो मैं उसनों ये कह दिता तेरा जीवन चिंता दे विच चल रहा है, क्योंकि मैंने खबर है गुरबाणी कह रही नानक दुखी असव संसार, ते चिंता तो है ही हर एक नू। जो इतनी गल मैं कही उसने फाइल एक तरफ रख दी, कहन लगे ज्ञानी जी बिल्कुल चिंता है, मैं दुखी हो रहा चिंता दे विच। इस तो अगह भी कुछ दसो मैनू, और जिन्हां दे कोल चिंता है ते चेहरा तो उन्हों का अपने आप ही निराश होगा, मायूस होगा। तो जिड़ी मैं अर्ज करदा गया
ਉਹ ਉਸਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰਦਾ ਗਿਆ, ਮੰਨਦਾ ਗਿਆ। ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਉਸਨੇ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤੀ। ਉਹ ਗੱਲ ਉਸਨੂੰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। ਮੈਂ ਉਸਨੂੰ ਇੱਕ ਅਰਜ ਮਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਇਹ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਦੁੱਖ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ, ਇੱਕ ਵੱਲ ਛਲ ਕਰਕੇ ਖਾਂਦੇ। ਜੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਵੱਲ ਛਲ ਕਰਕੇ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਫਿਰ ਦੁੱਖ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਦੁੱਖ ਦਿੰਦਾ ਨਹੀਂ। ਪ੍ਰਭੂ ਰਿਜਕ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਦੇਗਾ, ਯਕੀਨਨ ਦੇਗਾ, ਯਕੀਨਨ ਦੇਗਾ, ਯਕੀਨਨ। ਗਾਲਿਬ ਦੀ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਚੇਤੇ ਆ ਗਈ, ਸਮਾਂ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਮਾਪਤੀ ਦਾ। ਗਾਲਿਬ ਕੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਸ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸ਼ਾਇਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲਦੀ ਸੀ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸ਼ਰਾਬ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਗਾਲਿਬ ਦੀ ਪਤਨੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਇਤਨੀ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਗਾਲਿਬ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਪਤਨੀ ਨੂੰ, ਤੂੰ ਰੋਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਇਤਨਾ ਵੀ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦਾ ਰਾਜਕ ਰਹੀ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ੀ ਦੇਣ ਦੀ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੇਗਾ। ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਬ ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕਿ ਖੁਦਾ ਯਕੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਿਆ, ਬਾਕੀ ਰੋਜ਼ੀ ਉਹ ਦੇਗਾ, ਉਹ ਦੇਗਾ। ਤਾਂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਨਾ ਸੱਚ ਬੁਝਾਈ ਹੋਣ ਅਤੇ ਨਾ ਅਤੁੱਟ ਭੰਡਾਰ ਦਿਵਾਈ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਸੱਚ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਤਾਂ ਭੰਡਾਰੇ ਭਰੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਸੁੱਖਾਂ ਦੇ, ਸ਼ੋਹਰਤ ਦੇ, ਦੌਲਤ ਦੇ ਭੰਡਾਰੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸੱਚ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੀਤ ਜੋੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭੰਡਾਰੇ ਭਰੇ ਪਏ ਨੇ। ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਰ ਚੇਤ ਖਾ, ਇਹ ਜੋ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸੁੱਖ ਨੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਖਾ, ਤੂੰ ਭੋਗ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੋਗਦੀਆਂ ਭੋਗਦੀਆਂ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਵੀ ਚੇਤੇ ਰੱਖ। ਇਹ ਭੋਗ, ਇਹ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਸੌਗਾਤ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ। ਤੇ ਹਰ ਚੇਤ ਖਾ ਤੇਨਾ ਸਫਲ ਹੈ ਅਚੇਤਾ ਹੱਥ ਤਡਾਇਆ। ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਥਾਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਫਿਰ ਮੰਗਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਫਿਰ ਐਸੀ ਅਵਸਥਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਦਰ ਮੰਗਣ ਵਿਖ ਨਾ ਪਾਈਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਬਸ ਅੱਜ ਮੌਕਾ ਹੈ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ, ਕਿ ਇਸ ਮੌਕੇ ਨੂੰ ਇਤਨਾ ਸੰਭਾਲ ਲਵੋ ਕਿ ਵਾਪਿਸ ਲੌਟੋ ਤਾਂ ਵੀ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਬਣ ਕੇ, ਔਰ ਜਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਦਾਰਥ ਭੋਗੋ ਤਾਂ ਵੀ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਬਣ ਕੇ। ਬਾਕੀ ਵਿਚਾਰਾਂ ਕੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ, ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਾਵਨ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜੋ ਜੀ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦਿ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦਿ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦਿ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦਿ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦਿ।